स्किन पाथ में ये भैया NS लाइक्रा के सोर्स है। इसमें आपको 5 से 6 कलर मिल जाएंगे और पॉकेट रहेगी विद जीप के साथ। इसमें आपको कलर चेक कर लो, कलर 5 से 6 कलर मिल जाएंगे। ऊपर एक कलर इसके अंदर ये मिल जाएगा एयरफोर्स, एक कलर ये मेहंदी कलर है। इसमें क्वालिटी बहुत अच्छी है सोर्स की। गर्मी आ गई, रेट एक पीस 150 रुपये। अगर आपको किसी बाइक को कोरियर कराना है तो उसका चार्ज आपको अलग से देना पड़ेगा। आप क्वालिटी चेक कर सकते हो। ये इसका सोर्स है।